तो 5 तारीख का जो आपने टाइपिंग टेस्ट दिया बेल्टॉन के पर्पज़ से, तो इसमें कौन कौन से बच्चे का क्या क्या रिजल्ट है उन्हें हम देख लेते हैं एक बार। तो देखिए, इस बार सबसे टॉप पे जो रहे फाइनल 7 लोगों ने जो एग्ज़ाम दी, उसमें से अविनाश कुमार जो है सबसे पहले नंबर पे हैं। इन्होंने कुल 10 मिनट में 463 वर्ड को टाइप किया था। 201 नंबर सोनी टाइपिंग ट्यूटर का जो है कि टेस्ट चल रही थी, जिसमें इंग्लिश में ग्रॉस स्पीड 48 था, एरर 27 रहने के बाद एक्यूरेसी 94% और नेट स्पीड 44 रहा। क्वालिफाई हैं सुप्रिया कुमारी, सेकेंड नंबर पे हैं। 459 जो है कि इन्होंने वर्ड टाइप की, लेकिन इनका जो है गलती ज़्यादा हुई। ग्रॉस स्पीड लगभग सेम ही था, लेकिन 89.98% की एक्यूरेसी कम है। 42 की नेट स्पीड है, क्वालिफाई है। इसके बाद जो है आपका सुरभि सुमन का जो है कि इंग्लिश में इनका 35 है, 7 गलतियां हैं। इनका एक्यूरेसी बिल्कुल मेंटेन रहती है, इनकी एक्यूरेसी में कोई दिक्कत नहीं रहती है। 97.99% है, यानी 98 पॉइंट है। इनका 35 के 35 रहा, क्वालिफाई है। लेकिन टाइपिंग करने की आवश्यकता है बाबू, कम से कम भी तो इंग्लिश में कम से कम करेक्टली 45 रहना चाहिए। 45-50 रहने पर आपको अभी फ़िलहाल के लिए किसी भी एग्ज़ाम में दिक्कत नहीं होगी। गौतम कुमार जी, जिन्होंने पहले बार जो है कि इस पर टेस्ट दिया और ग्रॉस स्पीड 28 है और एरर 37, 88% की जो है एक्यूरेसी, 24 नेट क्वालिफाई है। नेट स्पीड है डिसक्वालीफाई की श्रेणी में भी फ़िलहाल है। रवि कुमार जी, जिनका जो है कि 412 बार टाइप किया है। 43 का जो है ग्रॉस स्पीड, 29 गलती, 92.96 जो है यानी लगभग 93% एक्यूरेसी है। 39 नेट स्पीड आपका हो गया, यानी बिल्कुल आप क्वालिफाई हैं। मुकेश कुमार जी, जिन्होंने जो है कि 2 बार से दिक्कत हो रही थी, तो इस बार इन्होंने जी जान लगा दिया और ग्रॉस स्पीड जो 41 है, ग्रॉस में कोई लेना देना नहीं है। गलतियां 18 की, 95.41% की एक्यूरेसी, बेहतर एक्यूरेसी। नेट स्पीड जो है 39 रहा, क्वालिफाई है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अमरनाथ कुमार जी, इनका जो है कि ग्रॉस स्पीड 42 है, पर गलती बहुत ज़्यादा कर दी है, 94 को तो, और 76.1% जो है इनका एक्यूरेसी रहा। 29 जो है कि नेट स्पीड रहा, डिसक्वालीफाई की श्रेणी में फिर से आ गए हैं। मेहनत करने की खास करके बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। इसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो सेकेंड राउंड में एक जो है कि 13 नंबर चैप्टर से दिए थे, वो हैं सौरभ कुमार जी, जो 38 का जो है ग्रॉस स्पीड और 33 का नेट स्पीड था, क्वालिफाई हैं। राहुल कुमार जी, जिनका ग्रॉस स्पीड 28, एक्यूरेसी 92 है और 26 का नेट स्पीड है, डिसक्वालीफाई में आ गया। थर्ड राउंड में चैप्टर नंबर 6 का जो है ऑल रो प्रैक्टिस थी। इनमें से जो है काजल से जो है इनका जो है 51 का ग्रॉस स्पीड रहा, 58 गलती, 88% जो है कि एक्यूरेसी, 45 जो है कि नेट स्पीड रहा, क्वालिफाई हैं। अमृति सिंह जो है इनका जो है कि 32 जो है ग्रॉस और 30 जो है नेट स्पीड रहा, घिस तीर करके अच्छा बना ले, क्वालिफाई है। मुस्कान कुमारी, 52 इनका ग्रॉस स्पीड, 45 इनका नेट स्पीड है, क्वालिफाई है, कोई प्रकार की दिक्कत नहीं है। रागिनी कुमारी 4 नंबर की दी थी, पिछले बार भी दिक्कत हुई थी, इस बार भी फिर इनका दिक्कत है क्योंकि एक गलती बहुत ज़्यादा कर बैठते हैं। 142 इनका गलती है, इस वजह से इनका 41 ग्रॉस है, पर 27 जो है नेट स्पीड ही आ पाया, डिसक्वालीफाई की श्रेणी में है। धर्मवीर कुमार जी, इन्होंने 35 का जो है ग्रॉस स्पीड रहा और 31 जो है कि नेट स्पीड रहा, फिलहाल एक क्वालिफाई की श्रेणी में है और अगले टेस्ट के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। यानी जो बच्चे क्वालिफाई कर जाते हैं वो नेक्स्ट राउंड के लिए जो है नेक्स्ट टेस्ट के लिए एलिजिबल हैं। इसके बाद जो राउंड था, फोर्थ राउंड में, इसमें चैप्टर नंबर 2 की जो है कि एग्ज़ाम हुई, जिसमें से खुशी कुमारी सेफ्टी की जो है 46 जो है ग्रॉस और 41 इनका नेट स्पीड है, बिल्कुल बढ़िया। आरती कुमारी 34 जो है कि इनका ग्रॉस स्पीड है और 32 जो है कि इनका नेट स्पीड है, ये भी इनका भी बढ़िया है, पर थोड़ा बढ़ाने की ज़रूरत है स्पीड को। खुशी कुमारी जो है कि खरौना से, इनका जो है कि 64 ग्रॉस स्पीड है, 209 गलतियां इन्होंने की, जिसके कारण एक्यूरेसी इनका 67% ही रह गया। 43 इनका नेट स्पीड रहा, क्वालिफाई की श्रेणी में है। दीपा कुमारी, जिनका इंग्लिश में 38 जो है ग्रॉस है, 40 गलती, 88% एक्यूरेसी में। 38 जो है इनका 38 नेट स्पीड है और ग्रॉस स्पीड जो है इनका 43 है, यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हुई है, क्वालिफाई है। इसके बाद ममता कुमारी, जिनका जो है कि 33 क्या है ग्रॉस स्पीड है और 30 जो है नेट स्पीड है, क्वालिफाई है।
मनीषा कुमारी जिन्होंने 100 का जो है कि ग्रॉस स्पीड लाया, बहुत बढ़िया था इनका, लेकिन इनको गलती इन्होंने क्या किया कि लगातार बट्टो टाइप किए पर इन्होंने ध्यान नहीं दिया कि हमने कौन सा लेटर टाइप कर रहे हैं। इनका जो फिंगर था वो जे से हट करके के पर चला गया और अधिकांश के से ही लिखना था, ये शुरू कर दिया। इन्होंने देखा भी नहीं कि हमने क्या टाइप कर रहे हैं। 541 गलतियाँ इन्होंने की, जिसके कारण इनका 50 से भी नीचे एक्यूरेसी चला आया 40%। ये बिल्कुल सही नहीं है। नेट स्पीड 46 का दिया गया, क्वालिफाई हैं, लेकिन फिर भी जो है सुधार करने की आवश्यकता है। इसके बाद रुचि कुमारी जो है इंग्लिश में जो दिए ग्रॉस स्पीड 39 और नेट स्पीड 37 है, 94% एक्यूरेसी, ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है अभी। शिवम कुमार जी, इनका ग्रॉस स्पीड 104 का है, बहुत ही बेहतर है, और इन्होंने भी गलती जो है 248 की, इस वजह से एक्यूरेसी 75% रहा। अगर यही एक्यूरेसी 90 प्लस रहता, गलतियां कम होती, तो 100 प्लस का जो टारगेट है इनका नेट स्पीड का भी हो सकता था। 79 फिलहाल नेट स्पीड मिला है, क्वालिफाई की श्रेणी में है। गोल्डन कुमार जी 37 ग्रॉस स्पीड है और 32 जो है इनका नेट स्पीड मिला, ये भी क्वालिफाई की श्रेणी में है, और इन लोग जो है कि सेकेंड राउंड के लिए तैयार हो सकते हैं। इसके बाद हिंदी की हम बात कर ले तो हिंदी में आपका जो सुप्रिया कुमारी का जो है 37 ग्रॉस स्पीड हुआ है, 34 जो है ये आपका जो है चैप्टर नंबर दी गई है कि सोनमा टाइपिंग टेस्ट में 34 नंबर लिए थे, इसमें से 37 जो है ग्रॉस स्पीड, 77 जो है गलतियाँ इन्होंने की और 78 का ही एक्यूरेसी आ पाया। तो ये सही एक्यूरेसी नहीं कर सकते हैं हम, क्योंकि 90 प्लस रहना चाहिए बाबू। 29 जो है कि आपका नेट स्पीड है, क्वालिफाई की श्रेणी में है, लेकिन आपको सुधार की थोड़ी आवश्यकता है। मुकेश कुमार जी, इन्होंने 34 का जो है ग्रॉस स्पीड, 32 इनका नेट स्पीड रहा, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं। अमरनाथ कुमार जी का इन्होंने 32 जो है ग्रॉस रहा, लेकिन इतनी गलती के बाद इनका 16 नेट स्पीड रहा, डिस्क्वालीफाई की श्रेणी में है। अविनाश कुमार जी, इनका बहुत बढ़िया रहा, 35 जो है कि नेट स्पीड ग्रॉस स्पीड और 32 इनका नेट स्पीड, क्वालिफाई हैं। रवि रोशन जी, जिनका जो है 31 जो है ग्रॉस और 30 जो है नेट स्पीड है, इनका एक्यूरेसी ठीक ठाक रहता है, पर थोड़ी सी मेहनत इनको बढ़ाने की आवश्यकता है बाबू आपको। रवि कुमार जी 19 जो है कि आपका ग्रॉस और इनका जो है 17 जो है इनका नेट स्पीड है, डिस्क्वालीफाई की श्रेणी में आ गए हैं। थोड़ा सा इनका हम लिस्ट भी आपको दिखा देते हैं, तो ये देख लीजिए। 19 जो है इनका ग्रॉस स्पीड है रवि कुमार जी का, और 17 जो है वर्ड पर मिनट जो है इनका नेट स्पीड है, 17 इन्होंने गलती की है। इसी प्रकार दीपा का भी वहाँ पे मिस्टेक था, तो दीपा का देखिए यहाँ पे 43 ग्रॉस स्पीड था और 38 का जो है इनका नेट स्पीड रहा था, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, तो अब हमने यहाँ तक देख लिया। इसके बाद है काजल सिंह का, इन्होंने चैप्टर नंबर 3 की टेस्ट दी, इन्होंने 35 ग्रॉस और 33 नेट स्पीड है, क्वालिफाई हैं। अमृति सिंह 22 जो है ग्रॉस और 21 है बाबू आपका नेट स्पीड, डिस्क्वालीफाई है। आपको अभी तीसरे चैप्टर की ही टेस्ट देनी होगी नेक्स्ट टाइम। रागिनी कुमारी, जिनका जो है 24 ग्रॉस 18 नेट स्पीड है, डिस्क्वालीफाई हैं। खुशी कुमारी 40 जो है कि इनका ग्रॉस हो गया, 33 नेट स्पीड है, क्वालिफाई हैं, बिल्कुल बढ़िया। मुस्कान कुमारी 26 जो है इनका नेट स्पीड रहा और 24 एक नंबर के लिए ये डिस्क्वालीफाई हो गए, इसलिए इनको भी पिछले राउंड में ही देना होगा। रुचि कुमारी, जिन्होंने अभी न्यू टाइप किया है चैप्टर नंबर 1 का, 43 जो है कि इन्होंने ग्रॉस और 35 नेट स्पीड है, क्वालिफाई हैं। और दीपा कुमारी हिंदी में 57 और जो बहुत ज़्यादा गलती इन्होंने कर दी, तो 30 जो है नेट स्पीड है, एक क्वालिफाई की श्रेणी में आ गए। तो ये सब जो है कि जो क्वालिफाइड हैं वो अगले चैप्टर के लिए एलिजिबल हैं, और जिनका जो है डिस्क्वालीफाई की श्रेणी में आ गए बाबू, उनको जो है फिर से जो है उस टेस्ट के लिए बहुत ज़्यादा तैयारी करके अच्छे रिजल्ट लाने की तैयारी करना है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। और हाँ, जो अगले जो टेस्ट होगी वो आपकी जो फिर से 2 सप्ताह बीच करके होगी, जैसे कि आपने कल दिया, तो 2 संडे जो है कि आपका बीच करके तीसरे संडे को फिर से एग्ज़ाम होगी। तो आप लोग बेहतर तैयारी करके जो है रखें, और मंगल फ़ोन पे भी हो सकता है कि हम 55 मिनट का ही जो है कि अगले बार जो हिंदी टाइपिंग टेस्ट लें मंगल फ़ोन पे लें। अगर 2 सिस्टम अवेलेबल होंगे, 3 सिस्टम अवेलेबल होंगे, तो उसी अनुसार हम यहाँ पे टाइपिंग आप लोग को करवाएंगे। चलिए, तो मंगल फ़ोन के लिए भी आप लोग तैयार रहें।
बाकी कहीं पे कोई डाउट लगे, कोई मिस्टेक लगे तो आप हमें कमेंट सेक्शन में अवश्य बता सकते हैं। बाकी बच्चों को भी ज़रूर एक बार बताने की कोशिश करें।